जब डीजल या इलेक्ट्रिक के मल्टी लोको भी 5000 टनेज वाले किसी लोड को हाई एल्टीट्यूड पर स्थित स्टेशन पर चढ़ाने से साफ मना करके हड़ताल पर चले जाते हैं, तुमसे ना हो पाएगा। ऐसे समय में 5000 टनेज के लोड को पीछे से धक्का लगाने के लिए एक और इंजन लगाया जाता है जिसे बैंकर लोको कहते हैं। इसके अलावा जब चलते चलते कोई इंजन बीमार हो जाता है या अपना दम तोड़ देता है तो ऐसे मरे हुए इंजन को दूसरे इंजन से घसीटकर हॉस्पिटल, मेरा मतलब शेड तक लाया जाता है। ऐसे इंजन को डेड लोको कहते हैं। सन 2016 में वकांडा रेलवे ने एक ऑफिशियल लेटर निकालकर अपने 19 जून को ये बात अच्छे से समझाई थी कि मालगाड़ी के लोको पायलट और असिस्टेंट लोको पायलट की ड्यूटी इमरजेंसी कंडीशन को छोड़कर 9 घंटे से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।